दोस्तों, ये औरत पुतला समझकर यहाँ पर बैठ जाती है, फिर कॉल पर कहती है, आपने जो जगह बताई है वहाँ पर मैं आ गई हूँ। इधर ये पुतला बना लड़का लड़की के गले से हार निकालने लगता है, फिर बैग से पैसे निकालने लगता है, फिर जब जेब में डालने को होता है तो एक गड्डी नीचे गिर जाती है। इधर ये लड़का उसे देख लेता है, फिर औरत जब बैग को देखती है तो वह खाली होता है, फिर जब देखती है तो पैसों की एक गड्डी नीचे गिरी हुई होती है। तब मेरे पैसे बैग से गिर तो नहीं गए, फिर जाने लगती है। इधर ये लड़का जाने लगता है, तभी दूसरा लड़का आ जाता है, कहता है कहाँ जा रहे हो सब कुछ तो मैं मेरी आंखों से देख लिया है। फिर लड़का उसको आधा पैसा देकर मामला सुलझा देता है। फिर लड़का पैसा लेकर जाने को होता है कि पुलिस वहाँ पर आ जाती है। फिर औरत पुलिस से कहती है, मेरे पैसे यहीं पर गुम हुए हैं, मैं यहीं पर आकर बैठी थी। इधर ये लड़का सोचता है, अगर मैं इनको बता दूं कि उनके पैसे कहाँ हैं तो मुझे और भी पैसे मिल जाएंगे। फिर लड़का उनको बताने को जाता है, कहता है मैं आपको बता तो दूंगा कि आपके पैसे कहाँ हैं, पर उसके बदले मुझे भी पैसे देने होंगे। तब औरत हाँ बोल देती है, पर पुलिस कहता है यह तो मुझे शक्ल से चोर लग रहा है, पर अब आगे जो हुआ देखने से पहले तुम लड़कियों को तो भर भर कर लाइक करते हो। आज देखता हूँ कौन कौन अपनी माँ के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव यू माँ लिखता है। फिर जब पुलिस लड़के को चेक करता है तो उसके जेब से पैसों की गड्डी निकलती है। फिर लड़के के पास से डबल पैसे लेकर उसे जेल में डाल देते हैं।